अगर आपका साउंड नहीं आ रहा है, एयरटेल स्ट्रीम से आप चला रहे हो, इस टाइप का रिमोट है हमारा सेटअप बॉक्स। अगर आपका साउंड नहीं आ रहा है तो सबसे पहले होम बटन दबाना है। ऊपर सेटिंग में जाना है। तुमने रिजेक्ट कर दिया, नहीं बस तो फिर आज क्यों चाहिए? आपने क्यों दिया है? किसे नहीं दिया? मेरा तो पुराना डिस्प्ले साउंड में जाना है, एडवांस में जाना है और इसको निवर पे कर देना, ठीक है। नहीं तो फंस जाएगा, मेरे को मत बोल। अब इसमें साउंड आ जाएगा। लॉजिक होना चाहिए। ये रहा मेरे पास आया, मेरे चल रहा है क्रोमा का 10 दिन पहले आपके पास यूजर आया, 10 दिन पहले ओके लेते हैं। आज क्यों ओके लेते हैं? यूजर मैनुअल आया तो है नहीं, मैं तो इसमें साउंड आ गया। ये सेटिंग करनी पड़ेगी इसमें और उसके बाद आपका साउंड आ जाएगा। थैंक यू।